वेलकम टू माय चैनल रेडी एंड ब्लॉग्स। कैसे हो आप? आई होप कि सब बढ़िया होंगे। तो गाइज़ अभी का सीन कुछ ऐसा है कि बच्चे तो अभी स्कूल गए हुए हैं क्योंकि अभी उनकी स्कूल भी स्टार्ट हो गई है। और अभी मैं अपने घर के टेरेस के ऊपर आके ब्लॉग बना रहा हूँ क्योंकि मैं अभी शुरुआत तो यहीं से करूँगा क्योंकि टेरेस का व्यू भी बहुत थोड़ा अच्छा आता है। और अभी बरसात का मौसम है तो आप देख सकते हो बादल, सभी तरफ बादल ही बादल है। और कल तो पूरी दिन भर बारिश ही बारिश हुई थी। तो अभी फ़िलहाल तो नहीं है, अभी देखते। तो गाइस चलिए अभी चलते हैं नीचे और आपको नीचे का व्यू भी देता हूँ। तो गाइस अभी ऊपर से नीचे जा रहे हैं। अभी धूप भी निकली है बढ़िया। तो अभी गाइस हम जा रहे हैं अभी बच्चों को लेने स्कूल में। और बच्चों के स्कूल हमारे घर के थोड़ा नज़दीक ही है। अभी उनको पिकअप करता हूँ और फिर आपको मिलवाता हूँ। तो अभी हमारे स्कूल से अभी हम जाएंगे स्कूल से सीधा घर। तो मैं आपको यहाँ का व्यू पहुँच चुके। अभी हम करेंगे लंच। गाइस अभी लंच में बना है पत्ता गोभी और रोटी। In this flame cause I came to the game and I changed। हम लोग बच्चों का आधार कार्ड बनाने और वहाँ से बहुत ही बढ़िया एक इंटरेस्टिंग जगह पे जाने वाले हैं। वो आप मेरे ब्लॉग में देखिएगा और बहुत ही अच्छी जगह है। तो चलते हैं अभी। Mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stop। अभी हम मध्य वाले रास्ते में से निकल के देंगे साफ वाले रास्ते पे आ गए। Changed all the squad here to play and I've got something to say, yeah। I work hard each and every day, I get lost in the words I say, I don't push pause, no I push play, I won't stop till I make a change, I withdraw on the things I make, I turn flaws into flawless traits, I build tall, never capped in space, I won't stop till I hear him say। अभी हम पहुंच गए हैं, अभी गाड़ी लगाते हैं। तो गाइस अभी बहुत टाइम लग रहा है। यहाँ पे हम बैठे हैं, अभी हम बैठे हैं, थोड़ी देर में बुलाएंगे तो अभी जाएंगे। काम हो गया है, अभी हम जा रहे हैं घर। AM and I'm up again, I got tired eyes, need a cup of blend, that's right, in the AM that's my only friend, no light, just the sun coming up on the horizon, I lose track of time, yeah, I move fast and climb, a new class divine, yeah, true passion shines, and I'm through passing time, I choose stacking dimes, you snooze half the time, while I move passing by, I work hard each and every day, I get lost in the words I say, I don't push pause, no I push play, I won't stop till I'm। रेंजू का मामा पीछे से आ रहा है। तो गाइस अभी हम पहुंचने वाले हैं। हम बहुत एक्साइटेड है वो जगह पर जाने पर। हम भी पहली बार जा रहे हैं। यहाँ तो आ गए हम लोग, लेकिन यहाँ पे हमारा फोकट हो गया है। 15 तारीख से चालू होने वाला है, 15 अगस्त से। तो हम नेक्स्ट टाइम आएंगे तब आपको